देखते हैं कि अनोखे तरीके से पिज़्ज़ा बनाते हैं घर में। जो होममेड पिज़्ज़ा है ये हमारा रोटी से बनेगा। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो ये है मेरा चीज़ और ये है कैप्सिकम, बीट, थोड़ा सा बीन्स लिया मैंने, कैरेट और ये कॉलीफ्लावर है। ये मैंने बना के रखा है चने आलू का सब्जी। और ये है मेरा स्वीट एंड स्पाइसी टमाटो केचप है। और ये मैंने पहले से बना रखा है रोटियाँ। ठीक है, चलिए अब ये इंग्रेडिएंट्स या ये कह सकते हैं ये चीज़ यूज़ करके हम लोग बनाएंगे आज पिज़्ज़ा। गैस ऑन करते हैं और इसको मीडियम गैस को भी रखेंगे। थोड़ा सा तवा गरम होने तक फिर हम स्टार्ट करेंगे। तवा हमारा गरम हो गया। अब इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। अब मैं इसमें जो कि ये आलू और चने का सब्जी जो बनाया था मैं उसका डालती हूँ। ज़्यादा नहीं, थोड़ा ही डालेंगे हम लोग, इसमें स्प्रेड कर सकते हैं इसके ऊपर। इसमें थोड़ा सा केचप मिला लिया। कैसे करूँगी, सिर्फ केचप डाल के भी करूँगी और दूसरा ये मैंने इसको डाल के भी करूँगी। अब इसमें मैं थोड़ा सा डालती हूँ कॉलीफ्लावर, थोड़ा सा कैरेट, आपके पास अगर कॉर्न वगैरह है तो आप डाल सकते हैं। जो मेरे पास अवेलेबल है मैं उसी को यूज़ कर रही हूँ। और जो भी है वेजिटेबल्स है और हेल्दी है तो अब इसमें डालेंगे हम चीज। मैं डालती हूँ चीज। अब मैंने इसको ढक दिया है। अब ये मेरा जाएगा तवे पे, पूरा स्लो कर दिया है मैंने। अब इसको ढक भी देते हैं। ये हम 5 मिनट्स वेट करेंगे, फिर हम इसको चेक करेंगे हो गया या नहीं हो गया। पता चलेगा आपका सब्जी का कलर से और आपका चीज़ मेल्ट हो जाएगा तब तक, तो ये बन जाएगा। चलिए तब तक मैं रेडी करती हूँ पिज़्ज़ा बनाने के। अब पिज़्ज़ा के लिए मुझे थोड़ा सा वेट भी करना पड़ेगा, क्योंकि उसको पहले थोड़ा सा गर्म करके फिर इसमें मुझे सारे चीज़ क्या कहते हैं सजानी पड़ेगी रोटी के ऊपर, फिर मैं इसमें डाल सकती हूँ। तो वेट करते हैं।